अस्सलाम वालेकुम, सो वेलकम बैक टू बदर मोबाइल हब। ओपन करें बॉक्स। इन्फिनिक्स हॉट 50 प्रो प्लस इंतहाई शॉर्ट मॉडल जो मार्केट में ब्लैक मार्केट सेल हो रहा है, इंटरनेट प्राइस से आपको पता है ऊपर सेल हो रहा है। भाई हमारे आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो भाइयों को दिया है जी हॉट 50 प्रो प्लस। तो कोई इनसे हमने ऊपर प्राइस नहीं ली, ठीक है। जो मार्केट में ऑफिशियल प्राइस है उसी के अंदर भाई को फ़ोन दिया है, साथ में कोई गिफ्ट वगैरह भी भाई को देंगे। तो बॉस कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है जी। इस फ़ोन पे हम भाई की वीडियो वगैरह देख के आए हैं, तो भाई ने जो है वो अच्छा रेट और अच्छा डील किया है हमें। डील वगैरह आपके साथ प्यार मोहब्बत वाली की है। यार जो हमारे देखने वाले उनको क्या मैसेज देंगे, हमारे पास आएँ विजिट वगैरह करें? हम उनको यही मैसेज देंगे कि आप इनके पास आएँ और इनसे जो है वो जो है मोबाइल फ़ोन लें। आपको भी जो है ना वो अच्छा ही जो है वो ये दें। ओके जी, बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और फ़ोन ज़रा चेक करें। शशकों वाला मॉडल है, बिल्कुल अल्ट्रा स्लिम मॉडल है। मज़ीद इसकी वीडियोस जो हैं पहले भी अपलोडेड हैं, आप भी आ सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। वीडियो को लाइक शेयर फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।